Okay, good evening, everybody. I'm Rinali Gupta. I did Reiki Grandmaster from ma'am. It was a great experience. And her mentorship is beyond excellence. So why numerology, Rinali? Ma'am, somehow, actually, previously, I was not into too much into numbers, you know, I was not interested. Mm-hmm. But after stepping into this spirituality, I thought I would be incomplete if I don't do numerology. So that is why after such a long time, I took a decision. Actually, you are right. Because we are surrounded by the numbers, and every time, every minute they are playing role, every date, every day we can calculate and, you know, help ourselves. Good. Yeah, correct, okay. Ma'am. Yeah. Okay, I'll share. So yes, myself, yes. Pooja, very familiar with Geeta Di since very long. Have 10, done 10 Reiki years, from her. Yes, 10 years. And I mean, a lot of blessings for her, because in some or the other way, though we pay, we learn. But she has really impacted our lives in a very positive way with the way she teaches, with the way she's available. And I think I'll... agree with Mrinalini that once you enter into this phase of learning either Reiki or any other line of occult sciences, I think that eagerness, that greediness to learn more and expand into other areas really keep on growing. I think that's the best part about all these things, whether it's numerology, whether it's Reiki. And when the teacher is like her, I think whatever she knows, I would like mentor se jitna le lo, utna kam hai. So I really want to grab everything from her, what she knows. Definitely. So that I can also be on the path that she is. I always share whatever I had. Jitna mujhe mila utna to wapis zarur deti hu. I am pretty sure, Di. Thank you so much. Welcome. Hanji. Risha. Numbers. This is occult science is something which... which has already, you know, and always it has always attracted me. And I was always like, nahi karna, you know, kisi cheez ko push karte na ki nahi karna, usme nahi jana, but wo cheez that pulls you, ki nahi karna hai tumhe. So when I started, I did my Reiki course, level 1 and level 2 with Geeta ma'am, then Tarot also. Then somehow I, you know, after doing tarot, I just understood that, no, this is the path I have to go. So numerology, it would be incomplete if I don't do numerology. Learning Reiki and after learning tarot, the only thing I understand that this will not be sufficient knowledge if I don't do numerology. And exactly like... somebody said just now that jitna le lo ma'am se, because she is, you know, khajana hai knowledge ka. So jitna unse le lo. And I feel really blessed. I really feel blessed that you are my, I call you guru. guru to ek bahut badi commitment hai. Teaching is something that whatever I have, I keep sharing. Guru एक बहुत बड़ा औहदा होता है, उससे मैं थोड़ा सा डरती हूँ, मुझे लगता है I'm not that capable enough अभी. So you are see how down to earth and how you are. Thank you, God bless you. Thank you. Okay. हाँ जी, इंदु. Hello everyone. Hello ma'am. मेरा नाम इंदु चौहान है. मैंने मैम से टैरोट का बेसिक एडवांस कोर्स किया हुआ है. एक्चुअली इसमें भी ऐसा है कि शुरू में बहुत पहले मुझे इंटरेस्ट नहीं था जब मैं दूसरों का टैरोट देखती थी, बट पता नहीं क्या हुआ ऑल ऑफ सडन मेरा इंटरेस्ट बढ़ा. देन फिर मैम मिली मुझे यूट्यूब में, मैंने देखा तो मेरी इच्छा हुई. देन फिर टैरोट करते करते ऐसा लगने लगा जैसे कि न्यूमरोलॉजी नहीं किया, तो कहीं ना कहीं मुझे कुछ कमी सी लग रही थी कि नहीं मुझे करना है. मैंने मैम से सलाह लिया इस बारे में. Then फिर मैम ने मुझे सजेस्ट किया कि नहीं ये काफी हेल्पफुल रहेगा, एंड बस मैं इसलिए न्यूमरोलॉजी में भी आई हूँ ताकि मैं और नॉलेज गेन कर सकूँ. एंड बाकी जैसे सबने कहा कि बहुत क्यूरियोसिटी है कि मैम से जितना नॉलेज ले सको ले लो. That's why. And मैम थैंक यू सो मच फॉर एवरीथिंग. Yeah.
मैंने तो स्टार्ट किया था टैरो के लिए, लेकिन जब मैंने आपसे आपके रेकी के बारे में जाना, और मैंने रेकी सीखा हुआ था, मैंने रेकी मास्टर लेवल तक ऑलरेडी मैंने सीखा हुआ था, लेकिन मैंने आपसे फेज टू रेकी टू लेवल का मैंने सीखा, और जो साइंस में ऐसा है ना कि आपकी भूख नहीं मिटती है ज्ञान की, लेकिन आपसे जैसा मैंने रेकी का लेवल टू सीखा मुझे बहुत सेटिस्फाइड लगा, और मैं अभी ये कह सकती हूँ बहुत प्राउड के साथ कि रेकी लेवल टू मैंने सीखा, ये मैं बोल सकती हूँ। जो मैं पहले एक फुलफिलमेंट नहीं फील करती थी वो मुझे अभी लगता है, और टैरोट में अभी बहुत ज्यादा नहीं मतलब उतना कॉन्फिडेंट नहीं आया है, क्योंकि हम लोग अभी लर्न कर ही रहे हैं एडवांस लेवल पे, वो खत्म नहीं हुआ है आपको पता है, तो वो भी बहुत अच्छा, मतलब आप जितना डीप नॉलेज देते हो या जितना हम लोग ग्रैप कर पाते हैं, जितनी कैपेसिटी हमारी है तो उस अनुसार से हम लोग करते हैं। लेकिन न्यूमरोलॉजी मैं बोलूंगी कि मुझे थोड़ा अंकों से खेलना बचपन से ही अच्छा लगता था, जिस वक्त मुझे उतना मतलब ये सब पता नहीं था कि ये एस्ट्रो या न्यूमरो क्या है, तभी भी ना मैं कुछ बुक्स से मैंने अपना खुद का, जैसे लाइक नंबर टू है, वन और वन ऐड करके टू आता है, और उस मूलांक का क्या होता है, ये सब मैंने किया हुआ है, मतलब ये मैंने कहीं से पढ़ पढ़ के किया है, लेकिन जब मैंने आपका टैरो में देखा तब मुझे लगा कि अच्छा ये तो एक नॉलेजेबल थिंग्स है जो आपको ऑकल साइंस में बहुत हेल्प भी कर सकता है, तो जिस वजह से फिर मैंने, मुझे मतलब हार्डली, आपको पता है मैंने कितनी बार आपसे कंसल्ट किया कि मैम मुझे ये करना है, मुझे करना है, थोड़े बहुत मेरे फैमिली इश्यूज थे, लेकिन फिर भी मुझे नहीं मैम, मुझे आपने बहुत हेल्प भी किया मैम, थैंक यू सो मच, मतलब आप सच में ज्ञान का खजाना हो, और बहुत सेटिस्फाइड जो कुछ भी मैं हम लोग लर्न कर पा रहे हैं आपसे, बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है इससे, थैंक यू सो मच मैम। गुड, हाँ जी वर्षा। मेरे को रेकी नहीं करना था, बट फर्स्ट लेवल करके कि मैं थर्ड तक पूरा, इतना अच्छा सा आपने बताया, और नंबर्स तो मैम लाइफ में हर जगह वर्क करते हैं, और मैंने सीखा हुआ है न्यूमरोलॉजी। अच्छा, रिपीट कर रही है। नहीं समझ में आया। हाँ जी ओके मैम, कुछ नहीं आता उसमें, तो मेरे को आपसे सीखना था। ठीक है कि नहीं, जैसे रेकी की मैं मच बेटर, आपको पता है मैं बीमार रहती हूँ, तो पहले से काफी ठीक हूँ। वेरी गुड, इसलिए। चलिए कृतिका। गुड इवनिंग मैम, मुझे एक्चुअली पहले तो कुछ पता नहीं था न्यूमरोलॉजी के बारे में, बट जब टैरो में आपने थोड़ा बहुत बताया तो उसके बाद से ज्यादा इंटरेस्ट आने लगा मुझे, मतलब जानना और भी ज्यादा, क्योंकि आपने वो डेट ऑफ बर्थ करके कुछ बताया था, तो इसीलिए मुझे और सीखना था इसके बारे में। एक्चुअली टैरो और न्यूमो को अगर आप कंबाइन कर लेते हो ना, सो इट वर्क्स वंडरफुली, आपको प्रिडिक्शन करने में बहुत हेल्पफुल होता है। जितने भी लोगों को टैरो आते हैं उनको न्यूमरोलॉजी, इट्स लाइक अकॉर्डिंग टू मी न्यूमरोलॉजी आना ही चाहिए, अगर आप दोनों चीज़ों को कंबाइन करेंगे सो इट विल बी रियली हेल्पफुल, एक कंप्लीट की बनता है, की टू द प्रॉब्लम्स एंड ऑल।